आज हमारे पास एक कस्टमर आया है जिन्होंने हमसे लैपटॉप परचेज़ किया है और उन्होंने ये लैपटॉप लेते ही हमसे कहा था कि इसमें एसएसडी और हार्ड डिस्क अपग्रेड कर दो। और लैपटॉप के स्क्रू ओपन करके बैक कवर को निकाल लिया। और ये लैपटॉप का कॉन्फ़िग भी जान लो तो इसमें है i3 6 जनरेशन का प्रोसेसर, 8 GB रैम, 256 GB M.2 SSD और 500 GB का HDD, वो भी सिर्फ 12,500 में। और इसमें हम अपग्रेड करने वाले हैं 500 GB की जगह 1 TB हार्ड डिस्क और 256 GB M.2 की जगह 512 GB की NVMe। फिर ओल्ड SSD और हार्ड डिस्क को बाहर निकाल लिया और न्यू हार्ड डिस्क और SSD को लगाकर बैक कवर को भी लगा दिया। फिर SSD में विंडोज़ इंस्टॉल कर लिया और लैपटॉप अपने कस्टमर को दे दिया। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।